क्योंकि आज का ही मिनट मुझे लगता है इन कविताओं को सुनाने का उपयुक्त अवसर है। गणेश गनी, जब पहली बार गए तुम कारबूजिए के शहर में, तुम ले गए अपने साथ छोटी सी डिबिया में पहाड़ का आत्मविश्वास, चंद्रभागा की तरलता। तुमने सुनाई सुखना झील को चंद्रा और भागा की दोस्ती की कहानियां, सुनाया पांगी के पहाड़ का दर्द, बर्फ में दबे खेतों की तकलीफ। नेक चंद के गांव में भी खटखटाए तुमने अनेक दरवाजे, ढूंढते रहे पांगी का तारों भरा आकाश, ढूंढते रहे शौर का इंद्रधनुष। चाय घर के ठाकों में भी नहीं भूले तुम रावी चिनाब के पुल की पुकार। एक दिन जब लौटे पहाड़ पर, तुम ले आए अपने बस्ते में पाव भर कुमार विकल का शहर। थोड़े से धूप में तपते गुलमोहर के रंग, ढेर सारे सृजन के बीज, कविता का विज्ञान, शब्दों की मुस्कान। ले आए सुखना झील के नौका विहार की कहानियां, ले आए अनगिनत सपनों के हरे हरे पत्ते, और ले आए पहले प्यार का अरुण कमल। तुम्हारे लौटने पर सबसे ज्यादा खुश हुई विपाशा, वह कब से ढूंढ रही थी तुम्हें। पूछती थी हर रोज आते जाते लोगों से, क्या देखा है किसी ने उसके कवि को। कहती थी बार बार, वो आएगा जिस दिन हम दोनों खेलेंगे सांप सीढ़ी का खेल, सिलेंगे नए पुराने शब्दों का लेवा, सिलेंगे नए पुराने शब्दों का लेवा। हम बदलेंगे कविता के कपड़े और चांद को चिमटे में पकड़कर ले आएंगे जमीन पर। मैंने कब से संभाल कर रखा है कहानियों का संदूक, केवल और केवल वही जानता है, केवल और केवल वही जानता है। मछली के गले में नदी बहती है और बैल अपने खुरों में खेत रखता है। हम तोड़ेंगे फौलादी चट्टाने, हम तोड़ेंगे फौलादी चट्टाने। सभी मौसम उड़ने लगे अपने मजबूत परों के साथ। शामिल हो जाएं तमाम पहाड़ सांप सीढ़ी के खेल में। मैं जान चुका हूं तुम विपाशा का विश्वास हो गणेश गनी, खूबसूरत कविताओं का श्वास हो। सच कहूं तो सृजनात्मक आलोचना की बहुत बड़ी आस हो। गणेश गनी, मेरी तरह तुम भी नहीं समझ सके आज तक टोपियों की भाषा। तुम पहनाते रहे बार बार टोपियों में शौर की शराफत। हस्तिनापुर पहुंचने से पहले ही भूल गई टोपियां गणेश गनी की कविता। मुश्किल, बहुत मुश्किल है टोपियों पर विश्वास करना। मुश्किल, बहुत मुश्किल है टोपियों पर विश्वास करना। इस पशु समय में लूट सकते हैं वे सब कुछ, पर नहीं लूट सकते तुम्हारी शब्द संपदा, तुम्हारा वैभव, तुम्हारी लोहे की कविता। अगली बार आए जब वे पहाड़ पर, तुम दूर से दिखाना उनको यूनम की आंखें। अगली बार आए जब वे पहाड़ पर, तुम दूर से दिखाना उनको यूनम की आंखें। अब कह देना सरिता सैल की आवाज में, कर्नाटक की एक कवित्री है, कह देना सरिता सैल की आवाज में,
नदी को समझने के लिए खुद पानी होना पड़ता है, पहाड़ को जानने के लिए पहाड़ होना पड़ता है, और बर्फ ढके खेतों में आग बोना पड़ता है। और उसका शीर्षक था कविता के लोकतंत्र पर राजा का हमला। तुम रहते हो वहां जहां रहते हैं तरह तरह के देवता, आते हैं साल में एक बार रथ में सवार लोगों के कंधों पर, देखते हैं बाजार बाजार की रौनक। तुम रहते हो वहां जहां हैं बेशुमार नदियों के घर, जहां रोहतांग की रिश्ती हुई तकलीफ पर मस्ती में झूमते हैं यायावर। तुम रहते हो वहां जहां उम्र भर भेड़ लड़ती है मौसम के खिलाफ, देवता नहीं जानते भूख की भाषा, निर्धनता की वर्णमाला, वे तो हैं राजा, राजा जानता है बस फरमान जारी करना। वो जानता है बस फरमान जारी करना, काश उसे भी सिखाया होता किसी ने सांप सीढ़ी का खेल, समझ में आती उसे पराजित होने की पीड़ा। तुम रहते हो वहां जहां बर्फ कटे पैर उगाते हैं जौ के सत्तू, मां सहलाती है प्रतिदिन मनोठी की पीड़ा, जब किस्से चलते हैं बिल्ली के पांव पर, तब ठांगी तोड़ते ऊन काटते ही कट जाती है पूरी रात। गणेश गनी, तुम रहते हो बादलों के घर में बर्फ की बुआ के पास, तुम सीख कर आए हो मां के गर्भ से मौसम के खिलाफ लड़ना। मुझे पूरा यकीन है तुम सिखा दोगे राजा को सांप सीढ़ी का खेल। मुझे पूरा यकीन है तुम सिखा दोगे राजा को सांप सीढ़ी का खेल। तुमने सीखा है बचपन से बिना पुल के नदी पार करना, कर चुके हो पार अब तक कई नदियां। तुम्हारी कविता में सुनाती हैं नदियां तरह तरह के किस्से, गुनगुनाती हैं धरती का गीत। नदियां पृथ्वी की पाठशाला हैं, नदियां हैं जीवन का राग, और सूख रही हैं नदियां धीरे धीरे। सूख रहा है जीवन, सूख रही है कविता। तुम जानते हो किस्सों को पट्टू में छुपाने की कला, और जानते हो कागज के जहाज उड़ाना। तुम जानते हो शब्दों की भाषा की मरम्मत करना। सच कहूं तुम कविता के कारीगर हो। सोचो मेरे दोस्त, थोड़ा ध्यान से सोचो राजा को सांप सीढ़ी का खेल सिखाने के बारे में। सोचो कि कविता की पाठशाला खुलने का समय हो गया है। सोचो देवताओं के फरमान के बारे में कि चांद के पर घर बनाने का समय आ गया है। चलो चलें मौलाना की थोड़ी सी आग लेकर और बसाएं कविता का नया लोकतंत्र। मैं कुल्लू, ऊन काटती उंगलियों की धड़कन, हर शॉल में लिपटी मनुष्य की भूख, कभी ना बंद होने वाला विपाशा का क्रंदन, बिजली महादेव की अबूझ पहेली हूं। मैं हूं रघुनाथ की पालकी, भविष्य के उत्तर ढूंढते युवाओं का ढालपुर। मेरे पास भी है एक गांधीनगर, जहां लोगों ने कभी नहीं सुनी गांधी की आवाज। मैं शमशी के धागों में उलझी अनुपस्थित आवाज हूं। मैं हूं पट्टुओं की गर्माहट और गणेश गनी की कविताओं की आहट। मैं कुल्लू, पहाड़ में छुपी आग हूं। देखना चाहते हो तो मणिकरण आओ, मैं वहीं खौलते हुए गर्म पानी में मिलूंगा। चावल को भात में बदलता और शब्द को गुरवाणी बनाता। मैं कुल्लू, पार्वती की पर्वत पीड़ा, रोहतांग का पिघलता हुआ दर्द, खुरला के बच्चों की पीठ पर नाचता। खुरला वो जगह जहां पर इनका स्कूल है। खुरला के बच्चों की पीठ पर नाचता देश का इतिहास हूं। मैं
गणेश कैलाश के सपनों में उड़ता कुल्लू हूं। मैं जितना बच्चों के बस्तों में हूं उससे कहीं अधिक गनी के किस्सों में हूं। मैं कुल्लू खुमानी की खटास, सेब की मिठास, अनार के पेड़ों की आस हूं। व्यास के किनारों की प्यास हूं। मैं कुल्लू, अंतिम पंक्ति को सुनिए, मैं कुल्लू कुल्लुई टोपी का मनुष्यों के सिर पर पहना पहाड़ का विश्वास।